ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਦੀ ਫਤਿਹ, ਰਾਮ ਰਾਮ ਜੀ, ਜੈ ਮਾਤਾ ਦੀ। ਇਹ ਮੇਰੀ ਵੀਡੀਓ ਹਿੰਦੀ ਮੈਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਚਾਹਤਾ ਹੂੰ ਕਿ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਕੋ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਮੇਂ ਦੇਖਾ ਜਾਏ ਔਰ ਪੰਜਾਬੀ ਹਿੰਦੀ ਸਮਝਣੇ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਖਾਸ ਕਰ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਕੋ ਧਿਆਨ ਸੇ ਸੁਣੇ ਔਰ ਮੈਂ ਡਿਟੇਲਡ ਮੈਂ ਅੱਜ ਬਤਾਊਂਗਾ ਕਿ ਹਮ ਕੌਣ ਹੈ, ਕਿਆ ਕਰਤੇ ਹੈਂ ਔਰ ਹਮਾਰਾ ਏਮ ਕਿਆ ਹੈ। ਮੈਂ ਅਨਮੋਲ ਕਵਾਤਰਾ, ਲੁਧਿਆਣਾ ਸੇ, 1996 ਕਾ ਮੇਰਾ ਜਨਮ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਬਿਜ਼ਨਸ ਕਲਾਸ ਫੈਮਿਲੀ ਮੈਂ ਜਨਮ ਲਿਆ, ਜਿਸ ਮੈਂ ਹਮ ਕਹਿ ਦੇਤੇ ਹੈ ਕਿ ਬੋਰਨ ਵਿਦ ਸਿਲਵਰ ਸਪੂਨ। ਤੋ ਮੇਰੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਜੋ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਪਾਪਾ ਜੋ ਹੈ, ਉਹ ਸੋਸ਼ਲ ਸਰਵਿਸ ਕਾਫੀ 15-20 ਸਾਲੋਂ ਸੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ, ਉਨ ਲੋਕੋ ਕੀ ਸੇਵਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈ ਸ਼ਾਇਦ ਦੁਨੀਆ ਮੇਂ ਜੋ ਬੋਲ ਕੇ ਥੈਂਕ ਯੂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲ ਸਕਤੇ। ਜੀ ਹਾਂ, ਲਵਾਰਿਸ ਲਾਸ਼ੋਂ ਕਾ ਸੰਸਕਾਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਉਨਕੇ ਉਨਸੇ ਵੋ ਸੇਵਾ ਲੇ ਰਹਾ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਉਸ ਪਰਿਵਾਰ ਮੇਂ ਪੈਦਾ ਹੁਆ। ਹਮਾਰਾ ਬਿਜ਼ਨਸ ਹੈ ਟੀ ਸ਼ਰਟ ਮੈਨੂਫੈਕਚਰਿੰਗ ਕਾ, ਹਮਾਰੀ ਫੈਕਟਰੀ ਹੈ 1996 ਸੇ, ਜਬ ਸੇ ਮੇਰਾ ਜਨਮ ਹੁਆ। ਹਮਾਰੀ ਫੈਕਟਰੀ ਅਨਮੋਲ ਅਪੈਰਲਸ, ਅਨਮੋਲ ਹੋਜਰੀ ਕੇ ਨਾਮ ਸੇ ਰਜਿਸਟਰਡ ਹੈ। ਉਸ ਘਰ ਮੇਂ ਪੈਦਾ ਹੁਆ, ਮੈਂ ਸਕੂਲ ਗਿਆ, ਕਾਲਜ ਗਿਆ, ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਲਾਈਫ ਜੀ ਰਹਾ ਥਾ। ਤੋ ਕਾਲਜ ਮੇਂ ਮੇਰੇ ਕੋ ਭਗਵਾਨ ਨੇ ਐਸੀ ਬੁੱਧੀ ਦੀ ਕਿ ਮੇਰਾ ਸੋਸ਼ਲ ਸਰਵਿਸ ਕਰਨੇ ਕਾ ਦਿਲ ਹੁਆ। ਤੋ ਮੈਨੇ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤੋਂ ਸੇ ਜਬ ਬਾਤ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀ ਤੋ ਮੈਨੇ ਬੋਲਾ ਉਨਕੋ ਕਿ ਸਾਰੇ 500-500 ਰੁਪਏ, 1000-1000 ਰੁਪਏ ਡਾਲੋ, ਹਮ ਮਿਲ ਕੇ ਇੱਕ ਸੇਵਾ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਤੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੋਲਾ ਕਿ ਹਾਂ ਬੜੀ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਕੋ ਕੱਪੜੋਂ ਕਾ ਬਹੁਤ ਸ਼ੌਂਕ ਥਾ ਕਾਲਜ ਮੇਂ, ਅਭੀ ਵੀ ਹੈ, ਜਿਸ ਕਾਰਨ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਸੁਰਖੀਓਂ ਮੇਂ ਵੀ ਰਹਾ ਹੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਹਮਾਰੇ ਸਮਾਜ ਕਾ ਇੱਕ ਮਿਥ ਬਣ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਔਰ ਐਸਾ ਮਾਹੌਲ ਬਣ ਚੁੱਕਾ ਹੈ ਕਿ ਸੋਸ਼ਲ ਸਰਵਿਸ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਆਪਕੋ ਸੋਸ਼ਲ ਵਰਕਰ ਲੱਗਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਆਪ ਅੱਛੇ ਕੱਪੜੇ, ਅੱਛੀ ਘੜੀ, ਅੱਛੇ ਬਾਲ ਸੈਟਿੰਗ ਕਰਕੇ ਸੋਸ਼ਲ ਵਰਕਰ ਨਹੀਂ ਕਹਿਲਵਾਏ ਜਾ ਸਕਤੇ। ਪਰ ਮੁਝੇ ਇਸ ਬਾਤ ਕੋ ਸਾਬਿਤ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ 10 ਸਾਲ ਲੱਗ ਗਏ, ਜਿਸ ਮੇਂ ਮੁਝੇ ਇਹ ਕਰਨਾ ਪੜਾ ਕਿ ਸੋਸ਼ਲ ਸਰਵਿਸ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਆਪਕੋ ਪਹਿਰਾਵਾ ਵੀ ਸੋਸ਼ਲ ਵਰਕਰ ਵਾਲਾ ਚਾਹੀਏ। ਇੱਕ ਅੱਛਾ ਕੱਪੜੇ ਡਾਲਨੇ ਵਾਲਾ, ਇੱਕ ਅੱਛੀ ਕੱਪੜੇ ਡਾਲਨੇ ਵਾਲੀ ਲੜਕੀ ਵੀ ਸਮਾਜ ਸੇਵਾ ਕੀ ਭਾਵਨਾ ਆਪਣੇ ਮਨ ਮੇਂ ਰੱਖ ਸਕਤੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਨਸਾਨ ਕੇ ਵਿਚਾਰ ਸੇ ਪਤਾ ਲੱਗਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਕੈਸਾ ਹੈ। ਇਨਸਾਨ ਕੀ ਸ਼ਕਲ ਪੇ ਤੋ ਨਹੀਂ ਲਿਖਾ ਕਿ ਉਸਕੇ ਅੰਦਰ ਕਿਆ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਤੋ ਕਾਲਜ ਮੇਂ ਮੈਨੇ ਜਬ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤੋਂ ਸੇ ਬੋਲਾ ਕਿ ਸਾਰੇ 500-500 ਰੁਪਏ ਡਾਲੋ, ਕੰਟ੍ਰੀਬਿਊਟ ਕਰੋ ਔਰ ਹਮ ਇੱਕ ਗੌਰਮੈਂਟ ਸਕੂਲ ਮੇਂ ਜਾ ਕੇ ਸਟੇਸ਼ਨਰੀ ਦੇ ਕਰ ਆਏਂਗੇ। ਤੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬੋਲਾ ਕਿ ਬੜੀ ਹੈ, ਨਾਲੇ ਇੱਕ ਤੂੰ ਕੱਲ ਕੋ ਨਏ ਕੱਪੜੇ ਲਿਆਣਾ ਔਰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸੀ ਸਮਾਜ ਸੇਵਾ ਵੀ ਕਰ ਲੈਣਾ। ਤੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਟਾਂਚ ਕੇ ਵੇ ਮੈਂ ਮੁਝੇ ਇਹ ਟਾਂਚ ਮਾਰੀ। ਤੋ ਮੇਰੇ ਮਨ ਮੇਂ ਖਿਆਲ ਆਇਆ ਕਿ ਕਿਉਂ ਨਾ ਇੱਕ ਐਸੀ NGO ਕੀ ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਕੀ ਜਾਏ, ਜਿਸ ਮੇਂ ਕੋਈ ਪੈਸਾ ਮੇਰੇ ਕੋ ਦੇਣੇ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਆਪ ਸਿੱਧਾ ਪੈਸਾ ਉਨਕੋ ਦੋ ਜਿਨਕੋ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ। ਔਰ ਇਸ NGO ਕਾ ਨਾਮ ਰੱਖਾ ਮੈਨੇ ਵੀ ਡੂ ਨੋਟ ਅਸੈਪਟ ਮਨੀ ਔਰ ਥਿੰਗਸ। ਔਰ 2016 ਮੇਂ ਸੋਸ਼ਲ ਸਰਵਿਸ ਜੋ ਮੈਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀ ਔਰ 2016 ਸੇ 2024 ਤੱਕ ਕਾ ਸਫ਼ਰ, ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਮੈਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਈਵੈਂਟਸ ਕਰਤਾ ਥਾ ਸੋਸ਼ਲ ਸਰਵਿਸ ਕੋ ਲੈ ਕੇ, ਪਰ ਬੜੇ ਲੈਵਲ ਪੇ ਇੱਕ NGO ਇਨਵੈਂਟ ਕੀ ਜਿਸ ਕਾ ਨਾਮ ਰੱਖਾ ਵੀ ਡੂ ਨੋਟ ਅਸੈਪਟ ਮਨੀ ਔਰ ਥਿੰਗਸ। ਤਬ ਮੇਰੀ ਉਮਰ ਮਾਤਰ 17-18 ਸਾਲ, ਇਤਨੀ ਸਮਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਥੀ ਕਿ ਕਿਆ ਹੋਤਾ ਹੈ NGO, ਕਿਆ ਹੋਤਾ ਹੈ ਸੋਸ਼ਲ ਵਰਕ, ਕਿਆ ਹੋਤੀ ਹੈ ਸੇਵਾ। ਪਰ ਹਾਂ, ਜੈਸੇ ਕਿ ਯੰਗਸਟਰਸ ਕੋ ਚਾਹ ਹੋਤਾ ਹੈ ਕਿ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਪੇ ਕਾਫੀ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ੀ, ਲਾਈਕਸ, ਕਮੈਂਟਸ ਮੁਝੇ ਮਿਲਣੇ ਲੱਗੇ, ਤਾਂ ਵੋ ਮੋਟੀਵੇਸ਼ਨ ਬਣ ਗਈ ਮੇਰੀ ਔਰ ਮੈਨੇ ਇੱਕ ਪੇਜ ਬਣਾਇਆ ਫੇਸਬੁੱਕ ਕੇ ਉੱਪਰ, ਜੋ ਆਜ ਵੀ ਹੈ ਏਕ ਜ਼ਰੀਏ ਕੇ ਨਾਮ ਸੇ। ਉਸਕਾ ਪਹਿਲੇ ਨਾਮ ਥਾ ਵੀ ਡੂ ਨੋਟ ਅਸੈਪਟ ਮਨੀ ਔਰ ਥਿੰਗਸ। ਇਸਕਾ ਮਤਲਬ ਕਿ ਹਮ ਪੈਸੇ ਔਰ ਚੀਜ਼ੇ ਦੋਨੋਂ ਨਹੀਂ ਲੇਤੇ। ਤੋ ਜਬ ਮੈਨੇ ਇੱਕ ਪੋਸਟ ਡਾਲੀ ਜਿਸ ਮੇਂ ਮੈਨੇ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਸਕੂਲ ਮੇਂ ਜਾ ਕੇ ਸਟੇਸ਼ਨਰੀ ਬਾਂਟੀ, ਤੋ ਮੇਰੇ ਦੋਸਤੋਂ ਨੇ ਕੰਟ੍ਰੀਬਿਊਟ ਕੀਆ, ਕੋਈ 500 ਪੈਨਸਿਲ ਲੈ ਆਇਆ, ਕੋਈ 500 ਬਿਸਕਿਟ ਲੈ ਆਇਆ, ਕੋਈ 500 ਨੋਟਬੁੱਕਸ ਲੈ ਆਇਆ। ਤੋ ਜਬ ਹਮ ਸਕੂਲ ਪਹੁੰਚੇ ਔਰ ਸਕੂਲ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਉਨ ਬੱਚੋਂ ਕੋ ਸਟੇਸ਼ਨਰੀ ਡੋਨੇਟ ਕੀ, ਤੋ ਉਸ ਵੀਡੀਓ ਕੇ ਉੱਪਰ ਇੱਕ ਮਾਤਾ ਜੀ ਕਾ ਕਮੈਂਟ ਆਇਆ, ਮੇਰੇ ਕੋ ਆਜ ਵੀ ਵੋ ਕੇਸ ਯਾਦ ਹੈ, ਸ਼ਾਇਦ ਉਸ ਬੱਚੇ ਕਾ ਨਾਮ ਥਾ ਆਰਿਅਨ। ਤੋ ਆਰਿਅਨ ਬੱਚੇ ਕੀ ਨਾਨੀ ਨੇ ਕਮੈਂਟ ਕੀਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਬੱਚਾ DMC ਹੋਸਪਿਟਲ ਮੇਂ ਐਡਮਿਟ ਹੈ, ਤੋ ਉਸਕੇ ਫਾਦਰ ਨੇ ਉਸਕੀ ਆਂਖੋਂ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸੁਸਾਈਡ ਕਰ ਲਿਆ। ਤੋ ਹਮਾਰੇ ਪਾਸ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅਗਰ ਆਪ ਹਮਾਰੀ ਹੈਲਪ ਕਰ ਸਕਤੇ ਹੈ ਤੋ ਪਲੀਜ਼ ਮੁਝੇ ਆ ਕੇ DMC ਮਿਲੀਏ, ਯੇ ਮੇਰਾ ਕੰਟੈਕਟ ਨੰਬਰ। ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਲਾਈਫ ਮੇਂ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਵੋ ਕੇਸ ਆਇਆ ਮੈਡੀਕਲੀ, ਵੋ ਆਜ ਵੀ ਉਸਕੀ ਵੀਡੀਓ ਫੇਸਬੁੱਕ ਪਰ ਪੜੀ ਹੋਗੀ। ਔਰ ਮੇਰੇ ਘਰ ਕੇ ਪਾਸ ਹੀ ਹੈ DMC ਹੋਸਪਿਟਲ ਲੁਧਿਆਣਾ। ਤੋ ਮੈਂ ਚਲਾ ਗਿਆ ਬਾਈਕ ਕੇ ਉੱਪਰ, ਵਹਾਂ ਪਰ ਜਾ ਕੇ ਜਬ ਦੇਖਾ ਸਮਝਾ ਤੋ ਕਾਫੀ ਜ਼ਰੂਰਤਮੰਦ ਪਰਿਵਾਰ ਥਾ। ਤੋ ਮੈਨੇ ਵਹਾਂ ਪਰ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਪੋਸਟ ਕਰ ਦੀ ਫੇਸਬੁੱਕ ਕੇ ਉੱਪਰ ਔਰ ਮੈਨੇ ਬੋਲਾ ਕਿ ਯੇ ਪਰਿਵਾਰ ਹੈ, ਯੇ ਕਹਾਣੀ ਹੈ,
और इस बच्चे को काफ़ी पैसों की ज़रूरत है, ट्रीटमेंट चाहिए, और उसके दिमाग की नस फट गई थी। एक बच्चा जिसने अपने पापा को सुसाइड करते हुए देखा अपनी आंखों के सामने, वो काफ़ी दिल पे ले गया। और उस टाइम मैंने पहली लाइफ की अपने वीडियो डाली जिसमें मैंने लोगों को रिक्वेस्ट की कि अगर कोई इनकी हेल्प करना चाहता है तो अगले दिन, यानी कि उस तारीख के अगली दो दिन बाद जो तारीख थी, मैंने वो बोल दी वीडियो में कि इस तारीख को मैं फिर DMC हॉस्पिटल के बाहर इतने बजे मिलूंगा, अगर कोई भी लोग इन लोगों की हेल्प करना चाहते हैं तो मुझे मिले। तो वहाँ से ऐसे मेरी शुरुआत हुई, करते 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 आज 2024 में भगवान की कृपा से, सोशल मीडिया की हेल्प से, हम अब तक लाखों लोगों की हेल्प कर चुके हैं, भगवान करवा चुका है हमारे हाथों से। तो पहले दिन मैं घर से जब चला था तब अकेला था, आज लाखों करोड़ों लोगों का साथ है। तकरीबन 2.5 मिलियन फेसबुक पे लोग जुड़े हैं हमारे साथ, तकरीबन 1.5 मिलियन इंस्टाग्राम पे जुड़े हैं, और तकरीबन 1 मिलियन यूट्यूब पर जुड़े हैं। ये सारा कुछ सोशल मीडिया की वजह से हो रहा है। तो उस दिन से लेकर आज तक हम अपनी टीम्स के ज़रिए अलग अलग हॉस्पिटलों के बाहर बैठकर, कभी पार्क में बैठ जाते थे हॉस्पिटल की। तब 2016 में जो NGO की शुरुआत हुई, वी डू नॉट एक्सेप्ट मनी और थिंग्स, तो सबसे पहले हम DMC हॉस्पिटल लुधियाना के बाहर बैठते थे शाम को 7 से 9। मैं अकेला बैठना शुरू हुआ था तब मेरी टीम मेरे साथ जुड़ी और लोग मेरे साथ आके एज अ वॉलंटियर जुड़े। तो करते करते DMC के बाहर हमें कुछ प्रॉब्लम्स की वजह से हॉस्पिटल ने मना कर दिया कि यहाँ पर नहीं बैठना, क्योंकि मेडिकल माफिया बहुत बड़ा स्कैंडल है, तो मेरे एक वीडियो से तो ख़त्म होगा नहीं, चलो आगे चलें। तो वहाँ से ही शुरुआत शुरू हुई, करते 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 हमें अलग अलग हॉस्पिटल्स के बाहर से हमें निकाल दिया गया। तो ऐसे एक जरिया फाउंडेशन की शुरुआत हुई, और पहुँचते पहुँचते देखिए 8-10 सालों में परमात्मा की कृपा से हज़ारों लाखों को लोगों की मदद हो रही है। तो ये मेरी इंट्रोडक्शन थी, और मैं अब बता दूँ कि हम कौन हैं। हम एक ग्रुप ऑफ पीपल हैं जिसमें हम कुछ लोग मिलके शाम को, एक लोकेशन है मॉडल टाउन लुधियाना करंटली जहाँ पर हम बैठते हैं, और मेरी टीम में सारे वॉलंटियर्स हैं जो बैठ के सेवा करते हैं। और हमारी दुनिया की पहली कैशलेस NGO है, दुनिया की पहली, वर्ल्ड्स फर्स्ट कैशलेस NGO। हम ऑनलाइन ट्रांजैक्शंस, अकाउंट नंबर ट्रांजैक्शंस की बजाय डायरेक्टली पेशेंट को और डोनर को मिलवाने की कोशिश करते हैं। इसकी वजह से हमें बहुत दिक्कतों का भी सामना करना पड़ता है, जैसे कि जो ऑनलाइन डोनेशन करना चाहते हैं उनकी डोनेशन नहीं हो पाती, जो NRI सेवा करना चाहते हैं वो नहीं हो पाती। पर हम आहिस्ता आहिस्ता इसका भी सोल्यूशन निकालेंगे कि दुनिया भर में से सभी की हेल्प हो पाए। मैं एक बिजनेसमैन भी हूँ, हमारा बिजनेस है टी शर्ट मैन्युफैक्चरिंग का, और मैं एक पॉडकास्टर भी हूँ, मैं एक शो भी चलाता हूँ, क्योंकि बहुत लोगों का ये हमेशा से सवाल रहता है कि आप इतनी सोशल सर्विस कर रहे हो तो आप अपना घर कैसे चलाते हो। ये बिल्कुल बात सही है, सबसे पहले इंसान को अपना घर देखना चाहिए, उसके बाद समाज सेवा। तो मेरे को लगता है कि मेरे फैमिली की वजह से, मेरे पापा की वजह से हमारा फैमिली बिजनेस अच्छा है, और मैं खुद एक शो भी चलाता हूँ पॉडकास्टिंग, AK टॉक शो, तो उसमें भी मुझे अच्छे पैसे बन जाते हैं, जिसकी वजह से मुझे कोई फाइनेंस की दिक्कत नहीं है कि मैं NGO में से अपनी सैलरी लूँ या मैं NGO में से पैसे खाऊँ। पर फिर भी टाइम टाइम के अनुसार मेरे पे इल्ज़ाम लगते रहे हैं, बहुत कॉन्ट्रोवर्सीज मेरे पे हुई हैं, पर मैं एक ही हमेशा अरदास करता था, प्रे करता था भगवान से कि अगर मेरी नीयत सच्ची है तो मेरे को चलाता रहना, और अगर मेरी नीयत में खोट है, मैं 1 रुपया भी खाऊं तो मेरे कीड़े डलें और या मैं अगला दिन ना देख पाऊं, क्योंकि इंसान कैसे साबित करे कि वो ईमानदार है। खैर, अब फिलहाल ये वीडियो डालने का मकसद एक ही है कि अभी एक जरिया फाउंडेशन की अपनी जगह बनने जा रही है, और ये जो जगह हम बना रहे हैं ये भी आप लोगों ने लेके दी है हमें, हमारे डोनर्स ने डायरेक्टली प्रॉपर्टी डीलर को या उस जगह के मालिक को डायरेक्टली पैसे देकर ये जगह हमें लेके दी है कि आपको जगह जगह धक्के ना खाने पड़े। कभी किसी हॉस्पिटल की पार्किंग में बैठते थे, कभी किसी हॉस्पिटल की पार्किंग में बैठते थे, तो मेडिकल माफिया होने की वजह से हमें बार बार नहीं बैठने देते थे, क्योंकि हम काफ़ी आवाज़ उठाते थे गलत डॉक्टर्स के खिलाफ। ये बात नहीं है कि अच्छे डॉक्टर्स नहीं हैं, अच्छे डॉक्टर्स भी बहुत हैं, पर हमारे समाज में हर चीज़ की MRP फिक्स है, पर एक मेडिकल माफिया ऐसा है जिसकी कोई MRP नहीं है।
जिस कंपनी का मेडिसिन का जितना दिल करता है उतनी MRP निकाल देते हैं, और उसकी भी मैन्युपुलेशन कितनी होती है जो मेरे से ज़्यादा तो आप लोग जानते हो। अभी हम फिलहाल एक नया प्रोजेक्ट शुरू करने जा रहे हैं, एक जरिया फाउंडेशन की जगह बनने जा रही है, जिस जगह का मेन मकसद होगा वहाँ पर लोगों को मेडिकेशन दी जाएगी, टेस्ट किए जाएंगे, और लोगों को सबसे बड़ी बात गाइड किया जाएगा। मैं कोई भगवान नहीं हूँ, ना मैं कोई सरकार हूँ कि मैं बहुत बड़े वॉल्यूम पे लोगों का भला कर सकता हूँ, पर एज अ यूथ या एज अ सोशल मीडिया क्रिएटर, इन्फ्लुएंसर, यूट्यूबर, पॉडकास्टर, जितनी भी मेरे पास नॉलेज है, जितनी भी मेरे पास एनर्जी है, मैं चाहता हूँ ये सही यूटिलाइज हो, और इस एनर्जी को सही यूटिलाइज करके ज़्यादा से ज़्यादा मैं लोगों का भला कर सकता हूँ, वो आपके साथ के साथ ही होगा। तो हम अब एक जगह बनाने जा रहे हैं, एक स्थान बनाने जा रहे हैं, एक तीर्थ बनाने जा रहे हैं। मेरे लिए ये जगह भगवान के घर से कम नहीं है, क्योंकि भगवान का घर वो है जहाँ पर जाके इंसान या शुक्रिया करता है, या कुछ मांगता है, या दुख अपने दुख सुनाता है। तो ये जगह ऐसी होगी जहाँ पर मेडिकल प्रॉब्लम से रिलेटेड लोग अपनी आके प्रॉब्लम बताएंगे, और वहाँ पर आप संगत लोग एक भगवान के रूप में उनकी मदद करेंगे। तो मैं चाहता हूँ कि आप इस जगह को बनाने के लिए हमारा साथ दें। एक सीमेंट की बोरी, चाहे एक ईंट आप अगर वहाँ पर आके डोनेट करते हैं डायरेक्टली, और ये इतिहास लिखने जा रहा है। एक जरिया फाउंडेशन अब इतिहास लिखने जा रही है, जिसमें एक जरिया फाउंडेशन में जुड़ने वाले लोगों को मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि आप ये इतिहास लिखने में अपना साथ जरूर दें। और जिस भी कारण से ये जगह लेट हो रही है, क्योंकि तकरीबन 8 महीने पहले मैंने वीडियो डाली थी, ये लेट होने का कारण इसलिए था क्योंकि ये जगह एक स्क्वायर शेप में है, जैसे कि आप वीडियो में देख रहे हैं। तो ये छोटे छोटे प्लॉट्स थे पहले, जब हमने एक प्लॉट लिया, डोनर्स ने एक प्लॉट की पेमेंट की, फिर हमें और डोनर्स ने कॉल की कि आप और बड़ी जगह लो, तो ऐसे ऐसे हम प्लॉट्स जोड़ते रहे। पर बीच में एक महापुरुष ऐसे आ गए जिन्होंने एक प्लॉट देने से मना कर दिया, और उस जहां जो रेट है उस जगह का, फॉर एग्जांपल अगर वहां पर 1000 रुपये रेट है, 3000 रुपये वो रेट मांग रहा है, यानी कि 3 गुना ज़्यादा। तो ये हमें लगा कि एथिक्स के खिलाफ है, और उनको भी शर्म चाहिए कि इंसानियत के जो काम चल रहा है उसमें 3 गुना पैसे ज़्यादा मांग रहे। फिलहाल की घड़ी वो प्लॉट हमने छोड़ दिया है, जिस कारण हमारा स्क्वायर नहीं बन पाया। जैसे ये पेपर है, पेपर स्क्वायर है, तो बीच में से एक प्लॉट है जो वो छोटा सा 200-250 गज का, वो जो बंदे ने देने के लिए मना कर दिया, कह रहा है 30000 रुपये दूंगा अगर लेना है, तो मजबूरी का फ़ायदा उठा रहे हैं, तो वो प्लॉट हम फिलहाल नहीं ले रहे हैं। और दूसरा, अगर इस प्रोजेक्ट में आप हमारा साथ देना चाहते हैं, तो आप हमें कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं, नंबर स्क्रीन के ऊपर आ रहा है, मैं बोल भी देता हूँ, 9688-00-00-74 9688-00-74 आप कॉल करके हमारी जरूर मदद कर सकते हैं, इंसानियत की मदद कर सकते हैं। और अगर आप डायरेक्टली मेरे से बात करना चाहते हैं, तो team1zaria@gmail.com पे ईमेल करके भी मेरा डायरेक्ट पर्सनल नंबर आप ले सकते हैं। और हमें वॉलंटियर्स की ज़रूरत है, जो वॉलंटियर फिजिकली सेवा कर सकते हैं वहाँ पर आके उस प्रोजेक्ट को देखभाल में, एज अ आर्किटेक्ट, एज अ सजेशन देने के लिए, या एज अ वॉलंटियर सेवा करने के लिए, यू ऑल आर वेलकम। और फिजिकली सेवा करने के लिए आप आ सकते हो, मेंटली सेवा के लिए हमारी वीडियोस को लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, ये घर बैठे आप सेवा कर सकते हो, तो भी आप हमारे वॉलंटियर बन सकते हो। और अगर फाइनेंशियल सेवा कर सकते हो, तो भी आप हमारे वॉलंटियर बन सकते हो। कहने का मतलब, ये तीनों कैटेगरी में आप कहीं तो फॉल करोगे। अगर आप पैसे नहीं दे सकते, हाथों से फिजिकली जाके सेवा कर लो। हाथों से फिजिकली नहीं आ सकते, तो मेंटली घर बैठे हमारी वीडियोस को लाइक, कमेंट, शेयर करके सेवा कर सकते हो। अगर ये दोनों नहीं कर सकते, तो फाइनेंशियली सेवा कर सकते हो, हमें सीमेंट, ईटा, लेबर के पैसे वहां पर आप पहुंचा सकते हो। और सबसे बड़ी बात, सजेशंस आर ऑलवेज वेलकम, हमें सजेशंस दीजिए, क्योंकि हम भी माँ के पेट में से सीख कर नहीं दुनिया में आए हैं, हम भी सीख रहे हैं।
जैसे मैं अपनी हिंदी पे काम कर रहा हूँ क्योंकि मेरी माँ बोली पंजाबी है, तो मैं जिन्ना कंफर्टेबल पंजाबी चाँ मैं उन्ना किसी भाषा च नहीं हो सकता। ऑल दो विद ड्यू रिस्पैक्ट टू ऑल द लैंगुएजेस, आई कैन स्पीक इन इंग्लिश टू, आई कैन स्पीक इन हिंदी टू, मैं पंजाबी भी बोल सकता, मैं हिंदी में भी बोल सकता हूँ, बट मैं चाहता हूँ कि भाषा सिर्फ एक बैरियर ना रहे। मैं हिंदी में भी वीडियोज़ बनाऊँ, पंजाबी भी बनावा, एंड आई कैन स्पीक वेल इन इंग्लिश, सो दैट आई विल ऑल्सो मेक द वीडियोज़ इन इंग्लिश इन कमिंग टाइम। सो ये मेरी वीडियो थी आज के लिए। तो ये हमारे लिए एक तीरथ है और इस तीरथ पे लोगों को फ्री मेडिसिन मिलेंगी, फ्री उनकी रिपोर्टिंग की जाएगी, उनको फ्री अवेयरनेस गाइडेंस दी जाएगी सो दैट उनके ऑपरेशंस फ्री हो सकें। और इस पंजाब में, इस इंडिया में कोई भी इंसान इलाज के बिना ना रहे। आप भी ये चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें और कमेंट में अपने सजेशन ज़रूर दें, अपने भाव ज़रूर रखें सो दैट हम और अच्छे तरीके से ये काम कर सकें। फिर भी अगर कोई बात रह गई हो तो आई एम रियली सॉरी, मैं अगली बार फिर वीडियो में बनाऊंगा। हमारा एक व्हाट्सएप चैनल है, उसको भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए, जाकर कमेंटों में मैं लिंक डाल दूंगा और बायो में मैं लिंक डाल दूंगा। हमारे सारे सोशल मीडिया हैंडल्स को आप जाके फॉलो कर लीजिए। और आज ही मेरी एक हाथ जोड़ कर रिक्वेस्ट है, कल को कोई इंसान उठे और बोले हिसाब लाओ, पैसे खा गए, कपड़े कहाँ से आए, घड़ी कहाँ से आई, इससे अच्छा है आप मुझे पहले ही आके मेरे से हिसाब मांग लो, सो दैट कल को ये कॉन्ट्रोवर्सीज ना हो। ना कंट्रोवर्सी मुझे अच्छी लगती है, ना एक अच्छा मैसेज जाता है समाज में उससे। इससे अच्छा है पहले ही आप मुझे सवाल जवाब कर लो, सारा हिसाब किताब इस एनजीओ को आके संभाल लो कि कल को आपके माइंड में डाउट ना आए कि भाई गाड़ी कहाँ से आई, घड़ी कहाँ से आई, कपड़े कहाँ से आए। ये छोटी बातें हैं, मिलजुल के हम समाज में कोशिश करते हैं भला करिए। उम्मीद है कि आपको बातें मेरी समझ आई हों। इसको शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सजेशन दीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।